સુરત મહાનગરપાલિકાની ગોર બેદરકારી નાલીધી ઉન ભીંડીબજાર બંગાળી બસ્તીમાં પાછી ભયંકર આગ લાગી સ્થાનિકોના જણાવ્યા મુજબ અહીંયા પહેલા તળાવ હતું જેનું પુરાણ કરવા માટે બાયોમેડિકલ વેસ્ટ કચરો કેમિકલ કચરો પ્લાસ્ટિક કચરો અને માટી નાખી તેના ઉપર માટી પૂરાણ કરવામાં આવી રહ્યો છે અને તે જગ્યા ઉપર પ્લોટ પાડી વેચી નાખવામાં આવી રહ્યા છે તો શું આની જાણ એસએમસીને નથી આ બધો કચરો કોની મહેરબાનીથી અહીંયા ઠાલવવામાં આવી રહ્યું છે जो आग वधो विक्रांत बनी आसपास ना घरों में फैलाई जाए तो जवाबदार कौन कहवाई हवे एसएमसी ना अधिकारीयो कोई कार्यवाही करशे के सो ते रही दे रहू नासिर अली खान चौरियासी विधानसभा यूथ कांग्रेस प्रमुख कौन सा विस्तार और क्या घटना बनी है ये सायरा नगर और सुखी नगर विस्तार है यहाँ पे दो दिन पहले भी एक आँख की घटना बनी थी और आज फिर ये डेढ़ दो घंटे से एक आँख की घटना बनी हुई है ये आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे इन कचरे का व्यापार मतलब जो पुरान हो रहा है और इसकी अर्जी मैंने आज से एक डेढ़ महीने पहले साउथ जोन भी ऑफिस में भी करी थी जिसका कोई एक्शन हुआ अभी तक नहीं है पिछली बार आज की घटना बनी है तो जानी का नुकसान क्यों मैंने जो अर्जी करी थी उसमें मैंने उल्लेख किया था कि आजू बाजू आप देख सकते हो कि रेसिडेंट सोसाइटी है एस एम सी के अधिकारी मुझे लगता है कि इसमें एस एम सी के अधिकारी भी मिली भगत है जो इसलिए कोई कार्रवाई करते नहीं सर पे इतने कचरे आते हैं इस बारे में क्या कहना है आपका कचरे के बारे में भी मैंने डेढ़ महीने पहले एक एप्लीकेशन दी हुई है मेरे लेटर पैड के ऊपर और उसमें उल्लेख किया था कि ये इनलीगल जो डंपिंग हो रहा है इसको तात्कालिक धोर पर बंद किया जाए और अगर ऐसा करने में वसमर्थ रहेंगे तो यूथ कांग्रेस कार्रवाई करेगी लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई उन्होंने की नहीं आपने डेढ़ महीना हुआ अर्जी करे हुए अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई उसके अंदर में आप क्या करोगे अभी आगे अभी ये डेढ़ महीने में अगर इन्होंने कोई कार्रवाई की नहीं है अब दो दिन के अंदर अगर ये कोई कार्रवाई नहीं करते यूथ कांग्रेस साउथ जोन बी ऑफिस पे तालाबंदी करेगी ऐसे बताया तो जा रहा है कि इसमें केमिकल डाला जा रहा है कचरे के अंदर आप लोग देख सकते हो कि आप यहाँ खड़े हो आपकी आंखें जल रही है और केमिकल युक्त कचरा ही है जो आँख लगती है उसमें जी भाई जुम्मा ये कौन सा विस्तार और, और क्या घटना बन ये बंगाली बस्ती है और ये सोनारी में आता है ऊन के पास ये आज की घटना नहीं है ये लगभग आठ दस दिन के अंदर तीसरी बार की घटना है कि यहाँ पर एक आ, आ, सरकारी खाड़ी है या प्राइवेट खाड़ी है जो भी है यहाँ पर कि यहाँ पर केमिकल या कचरा डाला जाता है और उस कचरे के अंदर कभी भी आग लग जाती है और आजू बाजू में आप देखोगे कि सबके मकान जो है वो कच्चे हैं और ये आग कभी वहाँ पे अगर पकड़ गई तो ना जाने कितनी जानहानी होगी उसकी कोई गिनती भी नहीं कर पाएगा तो मेरी प्रशासन से एक रिक्वेस्ट है कि जिस तरह से गरीब लारी वाले गल्ले वाले जो सरकारी दबान पर या धंधा करने के लिए जाते जैसे पूरी पूरी टीम निकलती है उसी तरह ये जो गैरकायदे सर या लोगों को जोखिम वाला काम जो करते हैं जिससे जानहानी हो सकती है केमिकल या कचरा जो अब कैमरा अगर मार के दिखाओ तो यहाँ पे कितनी हज़ारों की संख्या में चिंतियाँ पड़ी हुई है ये पूरी की पूरी सोसाइटी को बर्बाद कर देगी इस तरह से तो मेरी प्रशासन से रिक्वेस्ट है कि इसके ऊपर तात्कालिक में एक्शन ले और ये इनके ऊपर जो कायदे की जोगवाई है उसके ऊपर अमल करें नहीं तो हम लोग गांव वाले विस्तार वाले आगेवान सब मिलकर धरना करेंगे और जोन का तालाबंदी का प्रोग्राम करेंगे तो अब ये तो यहाँ पे इतने सारे कचरे वाले हैं अगर पूरी पुलिस प्रशासन या एस एम सी आरोग्य अधिकारी इन लोगों को पकड़ के जाए और उनको पूछे कि रात के अंधेरे में काला चोर कौन आता है तो उन लोग ही बताएंगे ये तीसरी बार घटना बनी है इसके बारे में आप क्या कहना ये तीसरी बार अगर अब भी हमारी आंखें नहीं खुली तो कचरे के साथ साथ लोग भी जलते हुए नजर आएंगे पिछले तीन दिनों दिन में दो बार घटना घट गट चुकी है इस बारे में क्या कहना है बस वही कहना है कि प्रशासन आंखें खोले वरना हम लोग आंखें खोलने पर आएंगे तो सबको तकलीफ पड़ेगी आप आप सरकार से क्या मांग कर रहे हैं सरकार से मांग करते हैं कि ईमानदारी से काम करें और ये जो हफ्ता सिस्टम अगर चलता तो बंद कर दे वरना बहुत जल्दी पब्लिक अपने आप पकड़ेगी और उनको सजा देगी હઝર ખાન પઠાન કઈ જગ્યા બન્યું હતું આ વિસ્તાર છે ઊનમાં ઊનની પાછળ છે ભીંડી બજાર ભીંડી બજાર પાછળ છેલ્લા નાકા પર આવેલી બંગાળી વસ્તીની પાછળ મોટું એ છે તળાવ એની અંદર કેમિકલનો કચરો નાખવાથી વારંવાર આગ લાગતી હતી આજ રોજ એસએમસી મોટી ઘટના થઈ આજે આગ લાગી એસએમસી એક્ટિવ છે અને એસએમસી કુલ જોશમાં કામગીરી કરી તમે પાછળ જોઈ શકો છો કે જેટલો પણ કેમિકલ કચરો હતો એને આગને આગને પલ્લાવીને અને એની ઉપર માટી નાખીને આગને એ લોકો એસએમસીને ફાયરે કંટ્રોલ આગે અને એસએમસી ફાયરે ફાયરને ફાયરે કંટ્રોલ આગ કંટ્રોલમાં આવી ગઈ છે અને ફૂલ જોશમાં કામગીરી ચાલુ છે હવે એસએમસી જોવાનું છે કે આ અહીંયા કચરો કોણ નાખે છે અને કેમિકલવાળો કચરો કોણ નાખે છે એસએમસી એની એની શું તપાસ કરે છે એ એ જોવાનું રહ્યું છે આપણા તમને